नींद में खुर्राटे आ रहे हैं, इसका जल्दी इलाज करो, नहीं तो बाईपास सर्जरी, हार्ट अटैक, हाई बीपी, लो बीपी प्रॉब्लम विल बी क्रिएट। खुर्राटे वाला कभी भी एक्सीडेंट, हार्ट अटैक हो सकता है, हाई बीपी कभी भी हो सकता है, कोई भी थोड़ी बीमारी में ज्यादा धक्का लग सकता है। किशमिश कभी बिना धोए नहीं खाना चाहिए। स्वास्थ्य वाले को स्वास्थ्य ठीक होता है, चिंता वाले की चिंता मिटती, जैसी जैसी कामना से देते वह कामना पूर्ण होती। दर्द कैसे बनता है? ऐसा कुछ दिन करने के बाद बहुत फायदा होता है। दुख क्यों आया है? कि गलती निकालने के लिए। अगर बीमारी आई है तो बदपरहेजी की है, देर से खाना खाया अथवा पनीर खाया, दही खाया, मिठाई खाया, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, नींद में खुर्राटे आ रहे, तो 40% खुर्राटे तो थकान के कारण आते और 60% लोगों को खुर्राटे आते कि शरीर में रोग जमा हो रहा है। इसका जल्दी इलाज करो, नहीं तो बाईपास सर्जरी, हार्ट अटैक, हाई बीपी, लो बीपी प्रॉब्लम विल बी क्रिएट। इनसाइड प्रॉब्लम। तो क्या करो? जिंजर का रस, अदरक का रस और 5 ग्राम गुड़, 10 ग्राम अदरक का रस मिलाकर, संत कृपा चूर्ण मिलाकर थोड़ा थोड़ा लो। खुर्राटे बंद हो जाए, कफ और कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल हो जाए। 21 दिन करो, फिर 5 दिन 10 दिन छोड़ो, फिर करो, नाड़ी साफ हो जाए। केला, जूस, मिठाई ये नहीं खाना। खुर्राटे वाला कभी भी एक्सीडेंट, हार्ट अटैक हो सकता है, हाई बीपी कभी भी हो सकता है, कोई भी थोड़ी बीमारी में ज्यादा धक्का लग सकता है। ऐसा नींद में होता है तो उसको कंट्रोल करो। तो जो भी बीमारी आती है तो खबर देती है कि तुम खान पान में कंट्रोल करो। पेट बाहर है, हफ्ते में 15 दिन में एकादशी का व्रत रखा, कुछ नहीं खाओ, खाली गुनगुने पानी पियो, सारी बीमारी ऐसे ही ठीक हो जाता है। लंघनम परम औषधम, आराम और उपवास बीमारियों को खा जाएगा। हम लोग दवाई से इतना जल्दी ठीक नहीं होते जितना उपवास से ठीक होते। हैवी बॉडी और वीकनेस लगे, कमजोरी लगे तो थोड़ा किशमिश धो के, किशमिश कभी बिना धोए नहीं खाना चाहिए, क्योंकि जंतुनाशक दवा डालते किशमिश में, वो पॉइजन होता है। द्राक्ष, किशमिश लोग ऐसे ही खा लेते, नहीं, धो के खाना। 15-25 ग्राम किशमिश खा लिया उपवास में, बस हो गया, सारा बीमारी निकल जाता है। और प्राणायाम करो और सूर्य नारायण को अर्घ्य दिया और यहां पर सूर्य नारायण का ध्यान किया, आरोग्य होता है। विद्यार्थी को विद्या मिलती है, सूर्य नारायण को अर्घ्य दे दो। नौकरी धंधे में प्रॉब्लम है तो सूर्य नारायण को अर्घ्य देने से वो प्रॉब्लम, वो तकलीफ ठीक होता है। स्वास्थ्य वाले को स्वास्थ्य ठीक होता है, चिंता वाले की चिंता मिटती है। जैसे सूर्य के किरण में मिर्च वाले मिर्च बोते तो मिर्च मिलते, गन्ना बोते तो गन्ना मिलता है, अदरक की खेती वाले को अदरक, मक्का वाले को मक्का मिलता है। सूरज तो वही का वही, तुम जैसा बीज बोते, सूर्य की कृपा वैसे रूप में प्रकट होती। होती कि नहीं होती? होती। सूर्य नारायण को अर्घ्य देना, जैसी जैसी कामना से देते वह कामना पूर्ण होती। नहा धो के 1 लोटा भर के धीरे धीरे धार, ओम सूर्याय नमः। सूर्य को आंखों से देखना ठीक नहीं, आंखें कमजोर होगा। आंखें बंद करके यहाँ सूर्य को देखे जहाँ तिलक करते। ओम रवे नमः, ओम भानवे नमः। तो सूर्य के किरण और पानी के बीच के जो वेव्स हैं, किरण,
वो इधर आएगा, बुद्धि शक्ति बढ़ेगा। बच्चे ध्यान से सुनना बेटे, याद शक्ति बुद्धि शक्ति बढ़ाते सूर्य नारायण को अर्घ्य देना। ऐसे भगवान सूर्य को अर्घ्य दिया, फिर जाकर बैठे पूजा के रूम में, ध्यान के रूम में, सूर्य नारायण का ध्यान किया थोड़ी देर, मेरे को ये होना, इसलिए मैं आपको प्रणाम करता हूँ। ये शांत हो गए। ऐसा कुछ दिन करने के बाद बहुत फायदा होता है। नो एनीवन, नो ऑपरेशन, नो पेन किलर, नॉट नीड ऑफ द पेन किलर। पेन किलर हकीकत में बदमाशी का शब्द है। पेन माना दर्द, दर्द तो को मारने वाली गोली नहीं है, दर्द की खबर देने वाले हमारे कोशों को मूर्छित करती और कई कमजोर कोशों को मारती। 4 घंटे के बाद फिर पेन होता है। पेन किलर से पेन मरता नहीं है, पेन किलर की खबर देने वाले हमारे ज्ञान तंतु मूर्छित होते, कुछ मर जाते, हमको हानि होती। वेरी हार्मफुल पेन किलर। बच्चियां, माताएं, बहनें, ये लुच्चाई की भाषा वाली पेन किलर से पेन मरेगा नहीं, पेन की दर्द की खबर देने वाली योग्यताएं मरती जाएगी। मासिक तकलीफ हो अथवा ज्यादा आती हो, देर से आती हो, अथवा प्रसूति की पीड़ा का डर होता हो, पेन किलर नॉट नीड, कोई जरूरत नहीं। 1.25 लीटर पानी रात को रख दो, तांबे के बर्तन में, चांदी के बर्तन में, किसी में रख दो। ज्यादा ठंडा है तो थोड़ा गर्म मिला दो। सुबह तुलसी के 5-7 पत्ते चबा के वो पानी पियो और घूमो। 8 दिन के अंदर मासिक पेन जो होता है गायब, पेट की तकलीफ होती है गायब, स्टमक पेन लेस, MC पेन लेस। थोड़ा दिन कम खाना और प्राणायाम करना, तुलसी के पत्ते खाना, सूर्य नारायण को अर्घ्य देना। जिधर कोई पेन हो श्वास बाहर रख के उसको हिलाना, वो पेन निकल जाएगा। दर्द कैसे बनता है? हमारा जितना हाजमा है उससे हम थोड़ा सा, जरा सा आदत पड़ती है ना, वो हमारी भी है, थोड़ा सा और ज्यादा खा लेते तो फिर वो एक्स्ट्रा जो है ना, वो दबा के जठरा पर दबाव पड़ता है तो कच्चा रस पसार होता है, तो इसको बोलते आम। शरीर में जो कच्चा रस है वो इधर आता है, इधर आता है तो दर्द होता है, शरीर टूटता है। समझ ले भाव, शरीर टूटतो, दर्द होतो, ये आम की तकलीफ है, कच्चा रस का। राजस्थान में जाएगा तो आम पाचन ज्यादा होता है, ये MP में, महाराष्ट्र में आम पचता नहीं जल्दी से, फिर बीमारी बनता है। उपवास और हल्का भोजन और रात को जल्दी भोजन और 15 दिन में 8 दिन में एक उपवास, इसी बीमारी का अक्सर इलाज है। और वो वज्रासन में बैठकर पेट अंदर बाहर और रम रम जप, ये अक्सर इलाज है। शरीर के टूटना, दर्द होना, इसका अक्सर इलाज है। जितना ज्यादा आज का बड़ा आदमी उतना अपने साथ मुसीबत करते। कई बेवकूफ। मैं पाकिस्तान में गया तो एक बड़ा प्रसिद्ध आदमी था जिसने मेरा सत्संग आयोजन कराया था। उसका अपना मंदिर था, मठ था, और इतना गलती करे कि रात को 10 बजे 11 बजे तो भोजन करे और भोजन करके घूमने जाए और होटल में आइसक्रीम खाए। ओ मैं क्या, अभी तो जुआन है, पता नहीं चलता, 40 साल के बाद तो इसको तो हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ेगा। दूसरे को उपदेश क्या देता है? अब उसको तो सब लोग माने क्योंकि बापू को लाया है, तो बापू को तो लाने वाला है तो सब रिस्पेक्ट करे, तो मैं उसको कैसे डांटता हूँ। लेकिन बड़े बड़े लोग बड़े बड़े बेवकूफ़ी भी करते। रात को आइसक्रीम खाना बोलो और भोजन के बाद आइसक्रीम खाना।
अरे तवे पर तो रोटी डाला है और फिर ऊपर से ठंडा पानी डाले तो क्या रोटी की सत्यानाश नहीं होगा? ऐसे पेट में तो जठराग्नि है, खाना पचा रहे हो, फिर ठंडा ठंडा डाला तो जठराग्नि बंद होगा ना? इतना तो अक्ल रखना चाहिए ना। ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए भोजन के साथ, गुनगुना पानी पीना चाहिए। ठंडा ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक हो तभी बीमारी होता है। बीमारी भगवान ने नहीं बनाया, प्रकृति ने नहीं बनाया। तुम्हारा शरीर बीमारी नहीं बनाता। आज शरीर को जो पचेगा नहीं ऐसी चीज उल्टी करके बाहर निकालता है, हाँ, दस्त करके बाहर निकालता है। तो बेवकूफ लोग दस्त रोकने की दवा ले लेते हैं। अरे दस्त होते तो निकलने दो ना कचरा। हमको हो गए तो 10 दिन तक होते रहे तो सारा बीमारी, वो जो हमको हो गया था फालसी मलेरिया, जहरी मलेरिया, तो फिर जब तबीयत रिकवरी हुआ तो अगस्त महीने में हमको जुलाब हुआ। तो हमको वैद्य बोला कि शरीर का कचरा निकले तो जुलाब होने देना चाहिए। तो 8 दिन 10 दिन बहुत पतले पतले जुलाब हो के सारा बीमारी और कोलेस्ट्रॉल और फैट चला गया। हमारा शरीर बहुत अच्छा हो गया। अब जुलाब लगता है तो फिर हाँ बंद करना है। जुलाब तो क्या है, दवाई की कोई जरूरत नहीं है। बहुत जुलाब लग गया, बहुत दस्त लग गया और कमजोरी हो गई तो किशमिश खा लो। अब फिर बंद करना है तो खिचड़ी बनाकर घी डाल के खा लो, एकदम बंद। दवाई काय को खाना? जरा जरा बात में टैबलेट, जरा जरा बात में इंजेक्शन, जरा जरा बात में ऑपरेशन। विदेश में लोग दुखी हैं। 98 लोगों को 100 में 98% आदमी विदेश में नींद के गुलाम हो गए। नींद नहीं आती ठीक से। 98% बड़े बड़े देशों में ठीक से नींद नहीं आती और यहाँ 98% लोग आराम से सोते, 2% लोग नींद नहीं आती। वो भी जो विदेशी सिस्टम से जीते उनको नींद नहीं आती, और भारतीय पद्धति से जीते वो तो है जो वेगा वेगा देखो जाएगा। मैं राम का राम मेरे। हरिओम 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 करा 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 हरिओम ओम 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 आनंद देवा ओम ओम माधुर्य देवा ओम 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 ओम। बोलो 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 बोलो। शक्ति बनने, रोग मिटाने की शक्ति, खुशी रहने की शक्ति। राम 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 ओम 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 हरि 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 ओम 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 आनंद देवा माधुर्य देवा गुरुदेवा ओम ओम ओम। ऐसा दिन में 1-2 बार करो, तुम्हारे बाप का क्या जाता है। इससे 3 फायदे होते हैं। आदि भौतिक फिजिकली फायदा, आपका रक्त शुद्ध होगा, श्वेत कण बनेंगे, पाचन तंत्र ठीक होगा, प्राण रिदम से चलेगा, मानसिक विषाद दूर होगा। और भगवान के नाम को रिपीट करते हो तो भगवत नाम की ऊर्जा बनेगी। भगवान नाम की ऊर्जा ऐसी है कि दुनिया की कोई ऊर्जा उसकी बराबरी नहीं कर सकती। मंत्र शक्ति, एटमिक शक्ति से भी मंत्र शक्ति ज्यादा हो।